हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हैं ब्रांडेड गुरु और इस वीडियो में हम आज बात करने वाले हैं वायरलेस माउस एंड कीबोर्ड कॉम्बो। यस, जी हाँ, डेल वायरलेस माउस एंड कीबोर्ड। तो आइए इस वीडियो में देखते हैं कि ये वर्थ है इतने प्राइस में या नहीं। इसका बाई लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहिए ढूंढिए और इस वीडियो से आप डिसाइड कीजिए कि कैसा लगता है। लास्ट में आपको इस वीडियो पे अपना भी रिव्यू दूंगा कि कैसा लगा मुझे यूज़ करने में और क्या है इसके फीचर्स। तो आइए जल्दी देखते हैं इसके फीचर्स क्या है। लेट्स फाइंड आउट। ओके, सो हम K117 की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। इसकी बात करें पैकेजिंग की, तो इसमें हम देख सकते हैं डेल वायरलेस कीबोर्ड एंड माउस लिखा हुआ है। एंड इसके साथ ही साथ हमें यहाँ पे कुछ चीज़ें लिखी हैं अलग अलग लैंग्वेजेस में। आइए पीछे देखते हैं। एंड प्लग एंड प्ले रिलायबल वायरलेस लिखा हुआ है। सो दोस्तों, यहाँ पे हमें लिखा मिल जाता है प्राइस इसका 1399 एंड विच इज़ मेड इन चाइना, और जो कि मेड इन चाइना ही है ये। एंड आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कलर हमें ब्लैक मिला है, जो कि लिखा हुआ है सीधे सीधे। तो यहाँ पे हमें ये देखने को मिलता है कि वायरलेस माउस, जो कि USB वायरलेस माउस है, आप देख सकते हैं। इसकी सारी एजेस कितनी स्मूथ एंड क्लीन है, काफ़ी हैंडी है। ये डेल का लोगो यहाँ पे, एंड आप देख सकते हैं क्लिक साउंड इसका। काफ़ी हैंडी है, छोटा सा आ जाता है, बहुत बड़ा हैवी भी नहीं है। सो आप इजीली ड्रैग एंड ड्रॉप चीज़ें कर सकते हैं इससे। सो बात करते हैं यहाँ पे इसके USB वायरलेस रिसीवर, जो कि 2.4 गीगाहर्ट्ज का है और डेल ब्रांड यूज्ड है। एंड यहाँ पे बात करते हैं 1 AA बैटरी मिल जाती है हमें यहाँ पे इसी के साथ, एंड 2 AAA बैटरीज जो कि लगती हैं कीबोर्ड में। सो इसी के साथ साथ हमें बॉक्स के अंदर मिल जाता है वारंटी कार्ड, एंड इसी के साथ हमें मिलता है डेल का क्विक स्टार्ट गाइड। सो आप इसको यहाँ पे वीडियो पॉज कर सकते हैं और देख सकते हैं कैसे यूज़ करना है इसको। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, और ये रहा हमारा कीबोर्ड। आप देख सकते हैं इसकी एजेस कितना स्लिम है, ये देखिए साइड से। एंड यहाँ पे हमें मिल जाती है डेल लोगो की ब्रांडिंग, एंड आप देख सकते हैं कितना ग्लॉसी फिनिश है इसका। ओके, सो यहाँ पे 2 कीबोर्ड स्टैंड्स मिलते हैं, जो कि काफ़ी अच्छे प्लास्टिक से बने हुए हैं। ये रहा सेकेंड वन, इसे आप हाइट एडजस्ट कर सकते हैं कीबोर्ड की। और ये रही हमारी बैटरी कंपार्टमेंट, 2 AAA बैटरी कंपार्टमेंट। सो यहाँ पे हमें एक मिल जाता है बैटरी लो इंडिकेटर। ओके, सो अब चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ये फिल्म आप मत निकालिएगा, इसको लगे रहने दीजिएगा। तो यहाँ पे जाता है हमारा नीचे एंड ऊपर, आप देख सकते हैं। तो इसको दबा के आप प्रेस कर दीजिए एंड ऑन। नाउ दिस इज वर्किंग। सो कीबोर्ड पे देख लेते हैं, एंड आपको इस तरह से डालनी है। इधर से प्लस वाला सिंबल राइट साइड होगा। ओके, एंड देन आप क्लोज कर देना है। और यहाँ पे आपको फर्स्ट पोर्ट में आपको लगाना है USB नैनो USB। सो ओके, सेटिंग अप डिवाइस एंड डिवाइस इज़ रेडी। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना इजीली टाइप हो रहा है, नो लैग, कुछ भी लैग नहीं है इसमें, मिली सेकेंड का भी नहीं, माइक्रो सेकेंड का भी नहीं।
So guys, if you like this video, subscribe to my channel. That's it. होप करता हूँ आपने पूरी वीडियो देख ली होगी और अपने मन बना लिया होगा कि क्या है फीचर्स इसके नहीं। और अपनी बात करूँ तो मैं बता दूँ इस वीडियो में कि इस वायरलेस कीबोर्ड में क्या कमी है और कैसा इस रेंज में है। सो सबसे पहले कि मुझे बहुत अच्छा लगा, लाइट वेट है एंड आप कभी भी इसको यूज़ कर सकते हैं। इसमें सबसे बड़ी बात ऑन ऑफ बटन नहीं है, ना आपको माउस में मिल जाता है ऑन ऑफ बटन, उसमें आपकी बैटरी बच जाएगी। बट इसमें ऐसा नहीं, इसमें बैटरी कंपार्टमेंट दिया है बट इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि हम ऑन और ऑफ कर सकें। सो ये ऑलवेज ऑन रहता है। ओके, एंड आपको इस कीबोर्ड में मिल जाता है कैप्स लॉक एंड नम की नहीं। सो कैप्स लॉक और नम की बटन जब भी आप प्रेस करते हैं, आप नॉर्मल कीबोर्ड में देखा होगा कीबोर्ड में कि यहाँ पे लाइट होती हैं जिनका इंडिकेशन देती हैं कि आपका ऑन है या ऑफ है। सो ऐसा इस कीबोर्ड में नहीं है, तो आपको खुद ही पता लगाना पड़ेगा आपका कैप्स लॉक ऑन है या नहीं ऑन है, सेम एज नम लॉक के लिए। बट इसमें ये जो एलईडी दी है ये सिर्फ नोटिफिकेशन है कि आपकी बैटरी जो सेल कंपार्टमेंट में रखी गई है वो एक्सपायर होने वाली है। सो आप उसको चेंज करने के लिए आपको यहाँ पे एलईडी रेड या जो भी कलर दिख जाएगा। मैंने अभी यूज़ इतना भी नहीं किया है। सो अप्रॉक्स बैटरी की बात करें तो ये अप्रॉक्स 2 से 3 मंथ अगर आप रेगुलर यूज़र हैं तो आपको 2 से 3 महीने के आराम से बैटरी बैकअप दे देगा इसकी जो AAA और AA बैटरीज़ हैं। रही बात इसकी प्राइस की, तो मैं इसकी प्राइस की बात कर लूँ, ये मुझे पड़ा है 1250 ओनली। यस, 1250। तो आपको ये मिल जाता है ऑफलाइन में, आपको 1250 में मिल जाएगा। बट अमेज़ॉन पे मैं देख रहा हूँ कि अमेज़ॉन पे अभी 1500 का है। सो अगर आपको ये 1250 से लेके 1300 में भी रेंज में मिलता है तो आप डेफिनेटली आप इसको ले सकते हैं क्योंकि बहुत बढ़िया है, लाइट वेट है। एंड इसमें सबसे बड़ी बात है कि आपको ज़्यादा कुछ करना ही नहीं है, प्लग एंड प्ले डायरेक्ट आपका है। आपको USB लगाए रखनी है और आपको कीबोर्ड में टाइप डायरेक्ट कर देना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर जा सकते हैं एंड कमेंट्स में आप बता सकते हैं कि आपको क्या इसमें जानना है इस कीबोर्ड के रिलेटेड। आप क्वेरी अगर कुछ भी करना पूछना चाहते हैं, मुझसे पूछना चाहते हो तो कमेंट्स में ज़रूर टाइप कीजिएगा। एंड आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई हो और जो भी इस कीबोर्ड को लेना चाह रहे हैं आप उससे अपने ज़रूर शेयर कीजिएगा ये वीडियोज़। एंड मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, स्टे हेल्दी एंड स्टे आउट ऑफ कोरोना सून। ओके, बाय।